नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन वर्ल्ड चैनल में दोस्तों स्वागत है। मैं दीपक कुमार आज लेके आया हूँ जो कि 3 जो दवा के बारे में इसका मैं पूरा जानकारी दूंगा। दोस्तों ये जो दवा है बच्चे के लिए है। सर्दी का मौसम आया है, बच्चे को सर्दी जुकाम खांसी बुखार आपका बच्चे को हो सकती है दोस्तों। इसलिए मैंने सोचा कि एक कॉम्बिनेशन के जो दवा लाऊं, 3 तरह की दवा, एक एंटीबायोटिक है, एक कॉम्बिनेशन जो सिरप है, एक जो पेप्सीगार्ड पी है जो गैस और एसिडिटी को बच्चे के कम करते हैं। दोस्तों इसका मैं पूरा जानकारी दूंगा, मेरे साथ बने रहिए ताकि आपको सही जानकारी मिल सके। दोस्तों देख सकते हैं जो साइनोप्लस अल्ट्रा है सिरप। दोस्तों ये जो सिरप है दोस्तों बच्चे की बुखार सर्दी खांसी जुखाम आपका बच्चे को अगर हुआ है तो आप इसे आराम से दे सकते हैं। दोस्तों अगर आपका बच्चे को नाक बंद हो रहा है तो इसे जो दे सकते हैं, उसके जो एक नोजल ड्रॉप आता है आप उसे दे सकते हैं, हालांकि मेरे पास अभी नहीं है। दोस्तों बात करते हैं इसका जो प्राइस की। इसका प्राइस जो रखा गया है कंपनी तरफ से 80 रुपये रखा गया है। दोस्तों ये एंटोड फार्मास्यूटिकल्स जो प्रोडक्शन करती है, जो कि बेहतरीन कंपनी है। दोस्तों ये जो बहुत ही अच्छा सिरप है बच्चे के लिए सर्दी खांसी जुखाम। दोस्तों ये 60 ml के जो डब्बे में आता है। दोस्तों उसके साथ आप का बच्चे को अगर इसे देने के बाद नहीं कम रहा है, एक एंटीबायोटिक भी यूज कर सकते हैं। दोस्तों मैं एक एंटीबायोटिक बोलना चाहता हूँ जो कि बच्चे को साइड इफेक्ट्स भी नहीं कराता है और बहुत ही अच्छा काम करता है। दोस्तों ये ATM जो 100 जो एंटीबायोटिक सिरप है, ये इंडिगो कंपनी जो प्रोडक्शन करती है। दोस्तों अगर बच्चे को आपका ज़्यादा सर्दी खांसी है तो इसे आप ऐड कर सकते हैं। दोस्तों इसके प्राइस की हमारे बात करें, ये 42 रुपीज़ इसका जो प्राइस दिया गया है। दोस्तों ये आप दिन में एक बार दे सकते हैं खाली पेट। दोस्तों ये 15 ml के जो शीशी में आता है, इसे आप 3 दिन यूज कर सकते हैं। दोस्तों जो एंटीबायोटिक लेने से एक जो दोस्तों बच्चे को गैस हो जाती है, एसिडिटी होता है, तो उसके कारण से आप पेप्सीगार्ड पी दे सकते हैं। सुक्रालफेड एंड डोपाडाइन सस्पेंशन बच्चे को जो गैस और एसिडिटी होती है एटीएम लेने से या एंटीबायोटिक लेने से किसी भी, ये आप सुबह खाली पेट दे सकते हैं। ये 100 ml डब्बे में आता है। दोस्तों इसका प्राइस की बात करें तो 160 रुपये इसका प्राइस दिया गया है। दोस्तों मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में बताइए। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। जय हिंद।